आज हम देखेंगे साइलेंट बी आफ्टर एम, यानी कि एम के बाद जब बी आता है तो वो साइलेंट होता है। जैसे कि ये पढ़ा जाएगा थम, ये पढ़ा जाएगा क्लाइम, ये पढ़ा जाएगा लैम, ये पढ़ा जाएगा बॉम, ये पढ़ा जाएगा प्लम्बर। बी साइलेंट है, प्लम्बर पढ़ा जाएगा। याद रखने की ट्रिक है, मंकी के बाद अगर बॉय खड़ा है तो बॉय डरता हुआ क्या रहेगा, चुप रहेगा, क्योंकि मंकी उसको काट ना ले। प्लीज अगर वीडियो आपकी थोड़ी सी भी हेल्प करती है तो प्लीज प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।